दोस्तों, इन दिनों एक सिरप को लेकर काफ़ी चर्चा है और इस सिरप से कई बच्चों की मौत भी हो गई है। तो समझना ज़रूरी ये है कि क्या बच्चों को कफ सिरप नहीं देना चाहिए, और अगर देना चाहिए तो लिमिट क्या है। ये जो सिरप से बच्चों की मौत हो रही है, इसकी वजह क्या है, कौन से ऐसे सिरप हैं जिसको लेकर ऐसी चर्चाएं हैं। और चर्चा ही नहीं, इसमें कुछ जांच में भी आया है और कुछ सिरप है जिसे बैन भी कर दिया है। बैन भी कर दिया गया है, और ये मध्य प्रदेश हो या फिर राजस्थान हो, उत्तर प्रदेश हो, तमिलनाडु हो, केरल हो, कई राज्यों में कुछ सिरप को बैन किया गया है। तो इसकी पूरी कहानी को आसान भाषा में समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर मामला क्या है, कौन से सिरप है जो पॉइजनस हो गया है। भारत में कप सिरप पर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं, जिसके बाद कई राज्यों ने एक्शन लेना शुरू कर दिया। मध्य प्रदेश में कप सिरप पीने से कई बच्चों की मौत के मामले सामने आए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी की और कहा कि 2 साल से कम बच्चों को कप सिरप नहीं देना है। ये बात सीधे तौर से एडवाइजरी में कही गई है। तो इस एडवाइजरी को आप भी अपना लीजिए कि 2 साल से कम के जो बच्चे हैं उसको कप सिरप ना दें। हम तो ये कहते रहे कि 5 साल से कम के बच्चों को सिरप नहीं दें। फिलहाल जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, उसने मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश सरकारों को भी नोटिस जारी कर दिया है कि ये जो दूषित कप सिरप है, इसके कारण बच्चों की मौत की जांच की जानी चाहिए। कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट तक में याचिका दाखिल की गई है कि इसके लैब की टेस्टिंग होनी चाहिए, कैसे सिरप बनाया गया इसकी जांच होनी चाहिए। सीबीआई जांच तक की मांग उठने लगी। महाराष्ट्र में भी ये मामला उठा। महाराष्ट्र एफडीए ने सार्वजनिक चेतावनी जारी की है कि जो रेसिप फ्रेश टी आर और रियल लाइफ कप सिरप है, उसको सुरक्षित सीमा से अधिक पॉइजनस बताया गया है। इसके अलावा डाइएथिलीन ग्लाइकॉल है, जिसे डीईजी है, इसमें मौजूद बताया गया है। इसके बिक्री पर, वितरण पर लाइसेंस धारियों को भी स्टॉक को तुरंत ही बंद करने का बात कही गई है सरकार की तरफ से। तमिलनाडु सरकार ने भी 44 पेज की रिपोर्ट जारी की है। चौंकाने वाले खुलासे ये हैं कि कोल्ड ड्रेफ बनाने वाली जो कंपनी है, श्री सेन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर, कांचीपुरम में 39 गंभीर और 325 बड़ी खामियां निकली हैं। ये कोल्ड्रिफ सिरप की बात कर रहे हैं। कोल्ड्रिफ बनाने वाली जो कंपनी है, उस तमिलनाडु में इस पर बड़ा खुलासा हुआ है कि कंपनी किसी भी स्तर पर जीएमपी, जो गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेज के सिद्धांतों का पालन नहीं कर रही थी। तो कंपनी फार्मास्यूटिकल ग्रेड के बजाय गैर फार्मास्यूटिकल ग्रेड प्रोपिलीन ग्लाइकोल का इस्तेमाल कप सिरप निर्माण में कर रही थी। ये जो बात सामने आया है। इसके अलावा ये केमिकल बिना इनवॉइस, अलग अलग डेट पर भी 50-50 किलो के पैक में खरीदा गया। इस पर नगद भुगतान और गूगल पे के माध्यम से पे किया गया था। तमिलनाडु सरकार ने फैक्ट्री का लाइसेंस रद्द कर दिया है, जिसमें डाइथिलीन ग्लाइकोल, जो ग्लाइकोल है, इसकी मात्रा 48.6% पाया गया। और एथिलीन ग्लाइकोल पाए जाने, जो कि बेहद ही पॉइजनस चीज होता है, इंसान के शरीर में जानलेवा साबित हो सकते हैं। और दवाइयों को, कप सिरप को गंदगी, कीचड़, कीड़ों से भरे हुए माहौल में बनाया जा रहा था। सीधे तौर से यह है, इसमें यह भी कहा गया कि चूहे, कीड़े मकोड़े अंदर घुसे हुए थे इस सिरप की फैक्ट्री में, और तमिलनाडु सरकार ने फैक्ट्री का लाइसेंस तुरंत ही रद्द कर दिया है। पंजाब में भी कोल्ड ड्रिप कप सिरप बैन हो गया है। तो इसको आप नाम याद रखिए, ये कप सिरप भूल से भी आप अपने या फिर बच्चों को ना दें। कोल्ड ड्रिप कप सिरप है जो बैन कर दिया गया है। इसमें पाया गया है कि जुडिशियली कस्टडी में इसे भेजा गया है। जो छिंदवाड़ा के डॉक्टर हैं उनको भी मध्य प्रदेश के, इसके अलावा छिंदवाड़ा में 18, बैतूल में 2, पंडोरन में 1 बच्चे की ये मौत हुई है, कि मध्य प्रदेश का आंकड़ा है। राजस्थान में भी कुछ ऐसे ही मामले सामने आए हैं। केरल में भी कोल्ड ड्रिप सिरप पर बैन कर दिया गया है। ये जो सामने आए हैं, सबसे बड़ी बात ये भी है कि WHO बार बार चेतावनी देती रही है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है, कि बच्चों की दवाई में जो डाइएथिलीन और एथिलीन
ग्लाइकॉल कभी भी नहीं होनी चाहिए। बावजूद इसके जो कप सिरप बनाने वाली कंपनी है, ये दोनों चीज़ें बच्चों के कप सिरप में डाल देती हैं और इस वजह से जो बच्चों पर असर है वो होने लगता है। किडनी कभी कभी डैमेज हो जाता है और डैमेज की वजह से ही बच्चे की जो जान चली जाती है। ये कहा गया जो DEG और EG होने का शक भी मिला। एक चीज़ और समझ लेते हैं सबसे पहले कि ये कप सिरप बनता कैसे है। तो कप सिरप बनने की जो प्रक्रिया है, सबसे पहली बात यह है कि कप सिरप जब खांसी होती है तो आप मुख्य रूप से कप सिरप देते हैं और इसे बनाया किस किस चीज़ों को मिलाकर जाता है। तो एक्टिव जो फार्मास्यूटिकल जो इंग्रेडिएंट है API है, इसमें जो खांसी या जुकाम को कम करती है तो ये मिलाया जाता है, जो कि डेक्स्ट्रोमेथ्रोफर्न है या फिर एम्ब्राक्सोल है। एम्ब्राक्सोल मिलाया जाता है। दूसरी चीज़ है वाहन और सॉल्वेंट, जिसमें पानी है, ग्लिसरीन है और प्रोपिलीन ग्लाइकॉल है, ये मिलाया जाता है। और तीसरी चीज़ जो है स्टेबलाइजर होता है और स्वीटनर होते हैं, फ्लेवरिंग होता है, जिसका इस्तेमाल घोलने के लिए किया जाता है। मतलब केमिकल भी है, इसके अलावा वाटर भी है और इसमें जो टेस्टी बनाने के लिए इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म को भी बढ़ने से रोकने के जो केमिकल है, वो गाढ़ा करने के लिए भी केमिकल इसमें मिलाया जाता है। तो ये तीनों चीज़ें वैसे इतनी ज़्यादा जो 5 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे हैं उन पर भी और वयस्क पर भी खराबी नहीं कर सकती। लेकिन ख़तरनाक कैसे हो सकता है? ख़तरनाक तब होता है जब कोई निर्माता इंडस्ट्रियल ग्रेड और ग्लिसरीन है, प्रोपिलीन ग्लाइकोल है, इसका इस्तेमाल करता है तो ये गलती से जानबूझकर DEG या EG मिल सकते हैं, दोनों में से। तो ख़राब क्वालिटी कंट्रोल से, आपूर्ति में कमी की वजह से और उपकरणों का जो पूरी चीज़ें हैं उसको मिलाने के कारण भी ये ख़तरनाक हो सकता है कि कम ज़्यादा इसमें मिक्स किया जा सके। DEG और EG में कोई रंग और स्मेल नहीं होती है और इसलिए आसानी से वैलिड सॉल्वेंट की तरह ये दिखते हैं, वैलिड सॉल्वेंट की तरह। तो भारत में इसे लेकर कई बार जो कप सिरप को लेकर है वो केमिकल और पॉइजनस को लेकर मामले सामने आ चुके हैं। तो इससे ये भी पता चलता है कि देश में दवा क्वालिटी की जो कंट्रोल सिस्टम है उसको और भी मजबूत करने की ज़रूरत है, जो कि भारत में ऐसा देखा नहीं गया है। जैसे आपको जेनेरिक मेडिसिन आम दुकान पर मिल जाता है, ऐसे जेनेरिक मेडिसिन आपको विदेशों में नहीं मिलेंगे। इसके लिए कानून है कि आप कहीं भी अपने से बिना डॉक्टर के पर्चे से ही आप कोई मेडिसिन नहीं ले सकते। ये सिर्फ इंडिया में है कि कोई भी दवा आप ओवर द काउंटर, मतलब आप सीधे तौर से दवा दुकान पर जाइए और आप बताइए तो वो दवा आपको मिल जाती है, जबकि विदेशों में ऐसे रूल नहीं है। कप सिरप को लेकर जो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान भी रखना है, जैसे कि आप डॉक्टर से सलाह जरूर लीजिए कि कौन से कप सिरप, खासकर बच्चों के मामले में, कि बच्चों को देनी चाहिए या फिर नहीं देनी चाहिए। बच्चों के लिए कप सिरप होते हैं वो अलग होते हैं, इसका इस्तेमाल बड़ों के दवा में नहीं होते हैं। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कप सिरप बिल्कुल भी ना दें। कप सिरप को पीने से पहले उसका लेबल जरूर देख लें और एक्सपायरी डेट भी जरूर चेक कर लें। किसी लोकल या अनजान ब्रांड से परहेज करें। असली और रजिस्टर्ड कंपनी के सिरप ही आपको खरीदनी चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में कप सिरप लेना भी नुकसानदायक हो सकता है और इसलिए डॉक्टर के डोज के अनुसार से ही लेनी चाहिए। सिरप को सही जगह पर स्टोर करनी चाहिए ताकि ये एक्सपायर या फिर इस की जो मैन्युफैक्चरिंग है इसमें कोई त्रुटि ना आ सके। दूसरी बात कि हमेशा ठंडी और सूखी जगह पर इसे रखना चाहिए। अगर सिरप पीने के बाद कोई रिएक्शन दिखता है तो तुरंत आपको डॉक्टर से संपर्क भी करना चाहिए कि ऐसे ऐसे रिएक्शन दिखे जा रहे हैं। तो ये तो वही बात जो तमिलनाडु सरकार ने भी जवाब मांग लिया, मध्य प्रदेश सरकार ने भी बैन कर दिया और इसमें गुजरात की 2 कंपनियों में भी जो सिरप में पॉइजन्स मिलाने की बात सामने आई है। गुजरात की जो 2 कंपनियां हैं उसमें डाई एथिलीन ग्लाइकोल, जिसे DEG कहते हैं, और एथिलीन ग्लाइकोल EG है, इसकी मात्रा ज़्यादा मिली है। और गुजरात की जो है ये रियल लाइफ सिरप है, रियल लाइफ, ध्यान रखिएगा, कोल्ड ड्रिफ एक सिरप है, रियल लाइफ सिरप है और रेसी फ्रेश TR सिरप है जिसमें गड़बड़ियां मिली है। और इसमें मध्य प्रदेश में इसका स्टॉक था और इसको भी बैन कर दिया गया है। कोल्ड ड्रिफ की फैक्ट्री पर भी
350 से ज़्यादा गड़बड़ियाँ मिली हैं। तो तमिलनाडु सरकार ने इसको भी क्रिटिकल और मेजर श्रेणी में रखा है और इसको भी बैन कर दिया है। तमिलनाडु में जो कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप है 48% इसमें पॉइजन की स्थिति मिली है। अब जो एथिलीन ग्लाइकोल है, एथिलीन ग्लाइकोल आखिर है क्या, अंत में ये समझाते हैं आपको थोड़ा सा। ये एथिलीन ग्लाइकोल जो है एक रंगीन और जिसमें स्मेल नहीं होता, स्मेल लेस अल्कोहलिक कंपाउंड होता है और फार्मा कंपनियां इसके मिलावट के तौर पर कफ सिरप में इसका इस्तेमाल करती है जिससे ये रंगीन हो सके और आपको ताज़ा दिखता होगा, जिसमें अब ले मोटे परत के तो सिरप जब आप पीते होंगे तो फिर हाइड्रोलिक है, जो ब्रेक फ्लूइड्स हैं, स्टैंड अप है, पैड है, स्याही है, मॉल है, बॉल पॉइंट है, सॉल्वेंट है, पेंट है, इन सब को इसमें मिलाया जाता है। इंसान के शरीर में जाते ही ये जो है जहर का काम करने लगता है जब इसमें कुछ भी खराबी होता है और सॉल्वेंट को ज़्यादा मिलाया जाए। होता क्या है कि ये एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डैमेज करना शुरू कर देता है और फिर हार्ट अटैक हो या फिर लास्ट में किडनी फेल की समस्या ज़्यादातर हो जाती है। बड़ों में थोड़ी देर के लिए सहा भी जा सकता है, लेकिन जो बच्चे हैं उनको ज़्यादा तुरंत इफेक्ट करता है और इस वजह से जो ये केस आपको सामने आ रहे हैं देखने के लिए वो आप देख रहे होंगे। कोल्ड ड्रिफ्ट बैच नंबर SR13 और नेस्ट्रो DS बैच नंबर EQD 2559 कप सिरप को बैन किया गया है। कोल्ड ड्रिफ्ट की भी बात हमने आपको कर ही ली है। इसके अलावा क्लोरोफेनेरामाइन है, जिसका नाम मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगा, आप इस नाम को याद रखिएगा। फिनाइलफ्रीन है जो HCl है, HCl जैसे केमिकल का भी प्रयोग किया जाता है और उसके भी सावधानी से बरतने की सलाह दी जाती है। ये इसका काम होता है जो एलर्जी, जो क्लोरोफेनेरामाइन है, मैलेट है, इसका है कि एलर्जी के लक्षण जैसे छींक है या नाक बहना है, आंखों में खुजली है, पानी का आना है, ये सब इसमें कम कर देता है। और इसके अलावा एंटीसिटामीन भी होता है इसमें, जो दवा में मिला होता है। ये शरीर में हिस्टामीन नामक रसायन के पदार्थ को कम कर देता है। साइड इफेक्ट में नींद आती है और आपके गला सूखने लगता है और सबसे जो ध्यान केंद्रित करने में कमी आती है, आप कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे, ये आपको आता है। इसके अलावा फिनाइलफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड की अगर बात करें तो एक डिंकजेंट होता है ये, जिसमें दवा होती है और इसका नाम नाक के सूजन कम करने में काम आता है। इसका सांस लेने में आसानी हो सकता है, नाक के कोशिकाओं को भी सिकुड़ने में जो सूजन है उसको कम कर सकता है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो इसमें सामने आए हैं। तो 2 साल के बच्चों को सीधे तौर से सिरप ना देने की सलाह दी गई है और इसी को लेकर ये जो पूरा कप सिरप को लेकर विवाद था और जो कहानी है वो सारी चीज़ हम कोशिश की हैं कि आपको समझ में आ जाए। हालांकि आपको थोड़ी सी भी जानकारी हो, 3 जो हमने आपको मेडिसिन के नाम बताए वो मेडिसिन बिल्कुल भी नहीं लेने हैं आपको, और इसके लिए हम डिस्क्रिप्शन में भी आपको नाम दे देंगे। आप नाम नहीं हो तो नोट जरूर कर लीजिएगा। हो सकता है कि इसके नाम में आपको थोड़ा बड़ा नाम है तो बोलने में भी दिक्कत हो, इसलिए हमने आपको लिख कर लाए थे कि हम आपको बता सकें, लेकिन इस पर ध्यान जरूर दीजिए। विस्तार से समझने के लिए अगर आपको समझ में आया हो कि हाँ ये वीडियो में हम समझ पाए हैं आराम से आसान भाषा में, तो आप लोगों तक इसे शेयर कीजिए ताकि बच्चों की भी जान बचे और आप भी इस पर अवेयर हो सकें कि क्यों नहीं देना चाहिए, क्या मिक्स होता है। और फिलहाल अगर सही लगे जानकारी तो हमारे चैनल से जुड़िए, इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा।